Hello everyone, welcome to Apti Plus Academy for Civil Services. This is a video on daily topic wise news analysis where we cover the news from two important sources, that is the Hindu and Indian Express. So let's get with the topic. So these are the list of the topic for today. So the first topic is Comprehensive Tiger Conservation Plan. This is one of the important news among the newspaper. Now the second topic is Mega Lab to boost the COVID-19 testing. The third topic is Forest Loss Threat to the Hornbill. The second last topic is vaccination strategy for the COVID-19 vaccine. What would be the right way when the vaccine would be coming? The implementation of the vaccine is very important. And the last topic is efficacy of the anti-defection law, right? So these are the important topics from 13th of August newspaper, both from the Hindu and from the Indian Express. And apart from this, at the end of this video, we'll have some MCQs question and the explanation of yesterday questions, right? And I would like to tell you that we are organizing a topper talks today at the evening 6 to 7 p.m. Mr. Shrestha Anupam, who has secured All India rank 19 in 2019 examination, would be giving you some tips and details how to prepare for the upcoming prelims and mains examination. So stay tuned with the Apti Plus. Now, this is the first topic and the first news, that is Comprehensive Tiger Conservation Plan. This is there in the Hindu. Editorial has been reported, where it talks about the conservation plan and the need for the strategy that need to be implemented in terms of the tiger conservation. बात करें इस तरह के टॉपिक की रेलेवेंस की तो ये आपके जनरल स्टडीज के पेपर 3 में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और प्रीलिम्स में इस तरह के सवाल रेगुलर पूछे जाते हैं. So on the International Tigers Day, authorities from the tiger conservation in India, they declare that India should celebrate the increase in the number of tiger, क्योंकि हमारे जो tiger के number 1970 में 2000 थी, वो बढ़ करके आज के डेट में 2020 तक ये 3000 हो गई है, right? Approximately 3000. And this is an annual growth, जहाँ पे it is lower, like 1% के आसपास, less than 1% है, in the 50 years, right? बट कुछ हद तक ये जो एफर्ट्स हैं अच्छे माने जाते हैं अगर हम दूसरे कंट्रीज से कंपेयर करें तो, राइट. तो क्लियरली इंडिया हैज़ डन बेटर कंपेयर टू द अदर कंट्रीज, जहाँ पे अगर एफिकेसी देखी जाए तो वो भी ठीक है, बट बहुत सारी चीज़ों को स्क्रूटनी करने की ज़रूरत है अभी भी, राइट. तो इवन अगर बात करें बैक टू द एनवेलप कैलकुलेशंस की, तो एक पोटेंशियल है जहाँ पे इंडिया कैन होल्ड ऑलमोस्ट 10,000 टू 15,000 वाइल्ड टाइगर्स, राइट. इतने सारे हमारे पास फॉरेस्ट रिजर्व हैं, हमारी इतनी पोटेंशियल है इन टर्म्स ऑफ बेसिकली जो टाइगर रिजर्व की ज़रूरत है वो इतने बड़े हैं कि हम 10,000 से 15,000 वाइल्ड टाइगर जो टाइगर्स हैं उनको रिजर्व करके रख सकते हैं. वॉट इज़ लैकिंग, बट इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है एक प्रैग्मेटिक प्लान की, और इस गोल को किस तरह से अचीव करना, उसके जो रोड मैप है उसके लिए वो सरकार को देखने की ज़रूरत है. तो उसी के बारे में थोड़ा जिक्र करेंगे. Now whatever mission has already been taken place, कुछ भारत सरकार ने, कुछ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ इंपॉर्टेंट टाइगर प्रोटेक्शन इनिशिएटिव्स ऑलरेडी किए हुए हैं, तो उसके बारे में कुछ आपके लिए जानना जरूरी, और ये सारे सेक्शन से प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे. तो फर्स्ट इज़ वाइल्ड लाइफ एक्ट, जहाँ पे 2 लीगल इंस्ट्रूमेंट लाई गई थी सरकार की तरफ से. सो फर्स्ट इज़ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 एंड फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, राइट. सो दीज वेर समथिंग विच हैड फोकस एंड री इन्फोर्स द टाइगर प्रोटेक्शंस, राइट. उसके अलावा टाइगर इज लिस्टेड अंडर द शेड्यूल 1 ऑफ द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 एंड विच प्रोवाइड द एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन एंड ऑफेंसेज अंडर दिस प्रिस्क्राइब ऑफ द हाईएस्ट पेनालिटीज. बहुत ही जो शेड्यूल 1 है उसमें बहुत ऐसे टाइगर लिस्ट बनाए गए हैं, ऐसे शेड्यूल्स बनाए गए हैं, ऐसे एनिमल को रखा गया उस लिस्ट में जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एनवायरमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट. एंड टाइगर इज लिस्टेड एट एन एंडेंजर्ड स्पीसीज इन द IUCN रेड डेटा लिस्ट, जो हमारी IUCN की डेटा है उसमें इंडेंजर्ड स्पीसीज के तौर पे टाइगर लिस्टेड है. नाउ बात करें प्रोजेक्ट टाइगर की, तो प्रोजेक्ट टाइगर वाज लॉन्च्ड इन द 9 रिजर्व फ्रॉम 1973 टू 1974 एंड इट्स एम फॉर द कंजर्वेशन ऑफ आर नेशनल एनिमल, राइट. एंड इट वाज स्टार्टेड एज अ सेंट्रल स्कीम, जो प्रोजेक्ट टाइगर है उसको एक सेंट्रल स्कीम के तौर पे इंप्लीमेंट किया गया. लेटर इसको ट्रांसफॉर्म किया गया इनटू द सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम, वेयर बाय सेंटर एंड द स्टेट वुड बी इक्वली शेयरिंग द एक्सपेंडिचर, राइट. जब कोई सेंट्रल स्कीम होती है तो उसकी जो सारी खर्च है वो अकेले जो उसकी 100% खर्च है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ब्रॉन करता है, बट वेन इट इज़ अ CCS सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम तो वहाँ पे 50% जितनी भी परसेंटेज डिसाइड किए जाए सेंटर वुड बी 70 एंड द स्टेट वुड बी कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू 30%. नाउ टाइगर, उसके बाद नेशनल टाइगर
कंजर्वेशन अथॉरिटी बनाई गई, सो जिसको NTCA भी कहते हैं। इसके बारे में UPSC ने ऑलरेडी प्रीलिम्स में सवाल पूछे हुए हैं 2015 में भी, 2017 में भी। तो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज, जो कि इनेबल करती है फॉर द प्रोविजन ऑफ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, एंड इट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 2005 ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द टाइगर टास्क फोर्स, जिन्होंने रिकमेंड किया था कि मैनेजमेंट के लिए प्रॉपर टाइगर जो प्रोजेक्ट टाइगर है उसको मैनेज करने के लिए हमें एक नेशनल टाइगर अथॉरिटी की जरूरत पड़ेगी। उसके अलावा इंडिया में जो टाइगर रिजर्व की बात करें, ऑलमोस्ट हमारे पास अभी प्रेजेंट में 50 टाइगर रिजर्व हैं और 18 टाइगर रेंजेस स्टेट्स हैं, ऑलमोस्ट 18 टाइगर रेंजेस स्टेट हैं विथ जिनकी एरियाज अगर कैलकुलेट करें तो 73,000 स्क्वायर किलोमीटर्स के आसपास है। एंड टाइगर रिजर्व आर कॉन्स्टिट्यूटेड ऑन द कोर एंड द बफर स्ट्रैटेजी। कोर एरिया आपने पढ़ा होगा, कोर बफर स्ट्रैटेजी सारी चीज़ें हैं, आप अगर शंकर IAS की बुक पढ़ रहे हैं तो उसमें ये सारी चीज़ें आप क्लियर कर सकते हैं। नाउ द कोर एरिया एंजॉय द लीगल स्टेटस, उनको मिलता है जहाँ नेशनल पार्क और सेंचुरी को, वेर एज जो बफर है एक पेरिफ्री एरिया है जो कि मिक्स ऑफ फॉरेस्ट एंड नॉन फॉरेस्ट एरिया पे होती है। इस पे भी प्रीलिम्स में एक डायरेक्ट सवाल पूछे गए थे 2016 में, राइट right? तो आप एक बार क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी चेक करते रहें साथ के साथ। मैं आपको वीडियो के में साथ के साथ बताऊंगा जहां पे क्वेश्चंस आए हुए हैं, बट इट इज़ योर ड्यूटी, इट इज़ योर रिस्पांसिबिलिटी कि आप क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करें प्रीवियस ईयर के। नाउ कुछ कंसर्न्स भी बताए गए हैं इसको लेकर कि जो प्रेजेंट में टाइगर मैनेजमेंट है दैट इंक्लूड द रेड टेपिज्म काफ़ी ज़्यादा है, जो बेनिफिट लिए जा रहे हैं वो फॉरेस्ट ब्यूरोक्रेसी ले रही है इसकी, और इस चीज़ को रेगुलेट करने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। And excessive funding for the fewer reserve while neglecting the large area of the greater potential becoming the norm. जहाँ तक funding की बात है, funding में भी बहुत सारी खामियाँ देखी गई है। जिस forest reserve को बड़ा है उसको ज़्यादा पैसे मिलने चाहिए, जो उससे थोड़ी छोटी है, मतलब area wise और you know efficiency wise हर चीज़ों के हिसाब से एक norms होनी चाहिए segregation of funds की। And progressive voluntary village जो reallocation scheme है that is within the reserved has slowed down. तो ये जो एलोकेशन स्कीम्स है उसको भी स्लो कर दिया गया है। दिस थिंग्स नीड टू रिवैम्प अप सो दैट कि जो टाइगर की जो एक हमारी सस्टेनेबल तरीके से रोड मैप है वो बनाई जा सके। नो वे फॉरवर्ड की अगर बात करें तो सबसे पहले जो ज़रूरत है दैट इज़ नीड टू इवॉल्व इट्स ओन टाइगर कंजर्वेशन मॉडल। हमें एक अपनी टाइगर कंजर्वेशन मॉडल बनाने की ज़रूरत है जहाँ पे जो डाइवर्स स्ट्रेन है, जो क्लाइमेटिक कंडीशन हैं, जहाँ पे जो ज्योग्राफिकल एरिया है, उन सारी चीज़ों को देख करके एक प्लान बनाने की ज़रूरत है। एंड द रोल ऑफ द फॉरेस्ट ब्यूरोक्रेसी, जो वाइल्ड लाइफ के जो ऑफिसर्स हैं, खास करके अगर टॉप इलीट में बात करो तो इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज के भी जो लोग हैं जो कि सिविल सर्विसेज से ही रिक्रूट होते हैं, उनको ज़रूरी है कि जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट्स हैं उनको प्रॉपरली इन्फोर्स किया जाए। एंड द प्रोजेक्ट टाइगर कैन बी मर्ज्ड विद द अनदर सेंट्रल स्कीम विद द वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन। कुछ स्टेट के अगर कोई ऐसे स्कीम्स है तो सेंट्रल प्लस स्टेट के कुछ कोलाब्रेशन के साथ एक नई स्कीम लाई जा सकती है जहाँ पे टाइगर प्रोटेक्शन पे नो डेडिकेटेड काम किया जा सकता है। And India need to have a surveillance in the wildlife, good management of tiger reserve, strict the poaching laws, and awareness and educating program of the tiger conservation. तो स्कूल में भी कुछ क्लासेस पे लाइक एक मेचोरिटी एज पे क्लास 8 या 9 पे एक छोटे से चैप्टर के तौर पे इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन या फिर इन्वायरमेंटल अवेयरनेस पे कुछ चैप्टर्स भी बनाए जा सकते हैं जहाँ पे पॉल्यूशन वाइल्ड लाइफ के बारे में भी जानकारी दी जा सकती है, राइट। सो दिस इज समथिंग विच हैज़ टू इनकलकेटेड फ्रॉम द चाइल्डहुड लेवल सो दैट एट द एंड पीपल आर मोस्टली अवेयर हाउ टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट, राइट। तो इस तरह से अपने आपको आंसर्स को कंक्लूड करेंगे मेंस एग्जामिनेशन में, सो आई कैन अश्योर यू दैट यू विल गेट वेरी गुड मार्क्स इन द मेंस एग्जामिनेशन। नाउ कमिंग टू द सेकंड टॉपिक दैट इज मेगा लैब्स टू बूस्ट द COVID-19 टेस्टिंग, दिस इज देयर इन द हिंदू, आपको हिंदू के न्यूज़पेपर में नेशनल न्यूज में ये चीज़ें मिल जाएंगी। And this is equally important for your general studies paper 3 जहाँ पे science and development in everyday life की जो topic mention है वहाँ पे, और ये prelims examination में भी इससे कुछ सवाल पूछे जा सकते हैं। खास करके बात करें जो काउंसिल ऑफ साइंटिफिक रिसर्च है, जो हमारी CSIR द काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च, उन्होंने एक मेगा लैब बनाने की बात की गई है, और इस लैब का जो काम होगा वुड बी टू रैम्प अप द टेस्टिंग ऑफ COVID-19, जो एक्यूरेसी रेट है उसको बढ़ाने की बात की गई है। क्योंकि इससे पहले हम PCR टेस्ट करते थे, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन है उसके थ्रू टेस्ट की जाती थी, बट यहाँ पे जो एफिकेसी थी, जो एक्यूरेसी रेट थी वो काफ़ी हाई नहीं थी, वो लो थी, राइट। एंड CSIR प्लान टू यूज़ द एडवांस्ड जीनोम सिक्वेंसिंग। अब क्या करेंगे, वी विल बी यूजिंग द जीनोम सिक्वेंसिंग डिवाइसेस फॉर द एक्यूरेसी, हायर एक्यूरेसी, और जो मास लेवल पे जो टेस्टिंग है उसको भी बढ़ाई जाएगी।
तो व्हाट इज जीनोम सिक्वेंसर डिवाइस, क्या होती है? एक सिक्वेंसर डिवाइस एक साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट है जो कि ऑटोमेट करती है जो डीएनए हमारी है, डीएनए के सीक्वेंस को प्रोसेस करती है, और जो सैंपल लिए जाते हैं डीएनए सिक्वेंसर में दैट इज़ यूज टू डिटरमाइन द फोर कलर कोड. आपको पता है डीएनए के चार कलर कोड होते हैं डीएनए और आरएनए के. तो फर्स्ट इज ग्यूनीन, सेकंड इज साइटोसाइन, थर्ड इज एडेनाइन एंड फोर्थ इज थायमाइन. तो जिसको शॉर्ट में अगर आप में से कई लोग बायोलॉजी के अगर स्टूडेंट हैं तो उस चीज़ को समझेंगे जिसको बोलते थे GCAT, राइट. इसमें ये इससे ही पूरा जो हमारा डीएनए है वो बना होता है. And this is reported as a testing string. इसको read कहते हैं, जो result आती है, जो report बनती है पूरी test strings की, उसको read कहा जाता है. तो मैं आपको एक image दिखा दूँ. This is the genome sequencer. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे genome को basically अलग किया जाता है. And again it is put in the machine. उसके बाद जो सारे result है that is displayed here in the monitor, right? नाउ एडवांस एडवांटेजेस की अगर बात करें, जो हमारी एडवांस जीनोमिक सीक्वेंसेस डिवाइस को यूज़ की जा रही है, ICMR ने जिसके परमिशंस दी है, उसके क्या क्या एडवांटेजेस होंगे. सो फर्स्ट द लैब विल बी रिप्रोसेसिंग द लार्ज मशीन्स, और जो नेक्स्ट लेवल जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन है उसमें जो प्रोडक्शन लेवल है, जो टेस्टिंग की जो कैपेसिटी है वो काफ़ी हाई हो जाएगी, वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी. And the genome sequencing machines are normally used for sequencing the human genome, जहाँ पे it sequence from 1500 to 3000 viral genomes at one go. एक बार में 1500 से 3000 genome sequencing ये कर सकती है for the SARS-CoV-2 virus और COVID-19, right? So this you can see the efficiency and efficacy of this machine. And this machine can be substantially detected to presence the virus. जो several stances में जो हमारी RT जो random test होती थी, polymerase chain reactions, जो transcript polymerase chain reactions होती है वो fail कर जाती थी कई बार, उसकी efficacy high नहीं थी, authenticity high नहीं थी, जिसकी वजह से government ने अब genome sequences device use करने की बात कही है. Now it can also trace the evolution history of the virus and track the mutation at reliability. जो reliability है टेस्ट को लेकर के, जो ऑथेंटिसिटी है वो काफी हाई होगी विद द जीनोम सीक्वेंसिंग डिवाइसेस, राइट. नाउ CSR और US के बीच में पार्टनरशिप हुई है इस मशीन को लेकर के. तो CSR ने पार्टनरशिप किया है US बेस्ड एल्यूमिना के साथ, जो कि स्पेसिफाइड है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द NSG मशीन्स. और इंडिया में अगर बात करें तो ऑलरेडी 5 सच मशीन आर देयर. एक मशीन की जो कॉस्ट है वो 4 करोड़ के आसपास है, दैट इज करेंटली अवेलेबल इन इंडिया, राइट. तो 4 करोड़ के आसपास एक मशीन आती है, ऑलरेडी हमारे पास 5 मशीन है, और जो पार्टनरशिप की गई है उसके साथ जो नंबर्स ऑफ मशीन है उसको भी इंक्रीज किया जाएगा. Now coming to the other news, that is forest loss threats to the hornbill. This is also one of the important news in terms of your environment prelims examination. Hornbill से UPSC ने कई बार सवाल पूछा है, और कोई भी ऐसे एनिमल जो कि threatened या vulnerable के कैटेगरी में है उसके जो सवाल है prelims में बहुत ही ज़्यादा important है. तो एक स्टडी की गई है सेटेलाइट डेटा के थ्रू, जहाँ पे ये पाया गया है कि डिफॉरेस्टेशन की वजह से अरुणाचल प्रदेश में जो हॉर्नबिल की पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है. एंड द स्टडी वॉज कंडक्टेड यूजिंग द फर्स्ट स्केल सैटेलाइट इमेजरी. तो इकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने एसेस किया कि जो फॉरेस्ट कवर है दैट हैज़ रिड्यूस टू 1064 किलोमीटर्स. एक पंपन रिजर्व फॉरेस्ट है जो कि पाके टाइगर रिजर्व है, उसके एडजेडिंग एरियाज में लगती है ये असम के पास में. वहाँ पर देखा गया कि एक इलीगल फीलिंग की जा रही है इथनिक कॉन्फ्लिक्ट को लेकर के. तो पाके टाइगर रिजर्व इज नोन एज द अमेजिंग साइट्स फॉर द 4 रेसिडेंस हॉर्नबिल स्पीसीज, और जो हॉर्नबिल स्पीसीज हैं उनका एक बहुत अच्छा तादाद, एक अच्छा पॉपुलेशन इस एरिया में रिसाइड करता है. तो उससे पहले मैं आपको थोड़ी ग्रेट हॉर्नबिल के बारे में बता दूं. ग्रेट हॉर्नबिल जो है एक वन ऑफ द लार्जेस्ट फैमिली ऑफ द हॉर्नबिल है, एंड इन इंडिया इट इज़ फाउंड इन द वेस्टर्न घाट, जो हमारे वेस्टर्न घाट की रीजन है बेसिकली वहाँ पे, और जो नॉर्थ ईस्ट के रीजन है, इन दोनों रीजन पे इनका जो प्रेजेंस डोमिनेंस पॉपुलेशन है वो काफ़ी हाई है. And the bird is a state bird of Kerala and Arunachal Pradesh. तो ये आप ध्यान रखना, सिर्फ केरला नहीं, अरुणाचल प्रदेश की भी स्टेट बर्ड है, दो स्टेट की स्टेट बर्ड है. दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन. एंड अकॉर्डिंग टू द IUCN जो ग्रेट हॉर्नबिल है दैट इज कंसिडर्ड टू बी द वनरेबल. तो IUCN स्टेटस भी आपको याद रखना है, इट इज वनरेबल. और हर महीने दिसंबर के टाइम पे जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है वो नागालैंड में सेलिब्रेट की जाती है, राइट. इट इज बींग सेलिब्रेटेड एज एन हॉर्नबिल फेस्टिवल. नाउ कंसर्न की अगर बात करें रिगार्डिंग द इलीगल लॉगिंग की,
तो कुछ रिजल्ट्स ऐसे आए जहाँ पे लॉस ऑफ डिग्रेशन देखा गया है, क्रिटिकल हॉलबिन पॉपुलेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक है, एंड द इकोलॉजिस्ट हैव असेस्ड ड्यू टू द लॉस ऑफ हैबिटेट और जो इलीगल लॉगिंग है उसकी वजह से 1 किलोमीटर रेडियस के आसपास 29 हॉलबिन जो नेस्ट है वो भी देखे जाते थे, वो भी उससे थोड़े से कुछ कम हुए हैं। नो फ्रॉम 2011 टू 2019 जो फॉरेस्ट कवर थी वो पहले 38.5 स्क्वायर किलोमीटर हुआ करती थी, जो घट करके 21.94 स्क्वायर किलोमीटर हो सकेगी। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा गिरावट है यहाँ पे। एंड अकॉर्डिंग टू द ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच 2020 रिपोर्ट, जो स्टेट है उसने 11,100 किलोमीटर्स के आसपास जो फॉरेस्ट की जो रिजर्व एरिया है उसमें कमी देखने को मिली है। सो दीज आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट फाइंडिंग्स, और ये आपके जनरल स्टडीज़ के पेपर 3 में भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। नाउ द अदर टॉपिक दैट इज वैक्सीनेशन स्ट्रैटेजी फॉर द COVID-19 वैक्सीन। सबसे पहले बात की गई है कि अगर वैक्सीन बन जाती है तो उसको वैक्सीनेशन करने में, लोगों को वैक्सीनेट करने में किस तरह की प्लान होनी चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए सरकार की, क्योंकि उसमें कोई गलतियां ना हो। ऑलरेडी वी हैव मेड अ लॉट ऑफ मिस्टेक फ्रॉम द लॉकडाउन, तो अब कुछ परफेक्शन की जरूरत है और अब तैयारी करने की जरूरत है, क्योंकि बहुत ही जल्द इंडिया में भी वैक्सीन आने वाली है। राइट, सो दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन एंड इक्वली इंपॉर्टेंट फॉर योर जनरल स्टडीज पेपर 4 एंड जनरल स्टडीज पेपर 3। सो ऑलमोस्ट एवरी वन वॉन्ट टू नो कि वैक्सीन जो है वो कब तक डेवलप होगी, इस साल डेवलप होगी या इस साल के अंत तक डेवलप होगी। वॉट आई पर्सनली फील कि मेरा ऐसा मानना है कि मार्च 2021 तक आपको वैक्सीन मिल जानी चाहिए, इंडिया में अवेलेबल होनी चाहिए। एंड ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक इट इज एक्सपेक्टेड दैट वैक्सीन इन द सेम ईयर वुड इलस्ट्रेट द पावर ऑफ द टेक्नोलॉजी एंड प्रेसिडेंट। मैं मार्च 2021 इससे कह रहा हूँ क्योंकि ICMR की जो टेस्टिंग है जो 12 रीजन में चल रही है उसके रिजल्ट ऑलमोस्ट नवंबर तक आ जाएगी। उसके बाद अगर प्रोडक्शन की बात करें तो 3 महीने तक प्रोडक्शन ऑलमोस्ट जाएगी, तो फेबररी मार्च तक पॉसिबली है कि इंडिया में वैक्सीन मिलने लग जाएँ। नाउ वेयर इंडिया स्टैंड, अभी अगर ग्लोबली बात करें जो वैक्सीन बन रही है तो हमारी स्टे हम किस स्टेज पे हैं, तो इनोवेबल वैक्सीन ट्रायल्स चल रहे हैं अक्रॉस द वर्ल्ड। इंडिया में दो सबसे जो पोटेंट कैंडिडेट हैं, फर्स्ट है दैट इज़ बेसिकली भारत बायोटेक की इनएक्टिव कोरोना वायरस वैक्सीन जो कि हैदराबाद में बेस्ड है भारत बायोटेक, ये बना रही है। और दूसरी इंस्टीट्यूट है सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एस्ट्राजेनिका नाम की जो वैक्सीन है उसके साथ कोलेब्रेशन बन रही है। तो ये दो बहुत ही पोटेंट वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स हैं जो कि काम कर रहे हैं, और किसी भी महीने सितंबर अक्टूबर के आसपास हमें कुछ पॉजिटिव रिजल्ट यहाँ फाइनल ट्रायल के मिल सकते हैं। एंड SSI इज रेडी अपस्केलिंग द प्रोडक्शंस, जहाँ पे वो रेगुलेटरी क्लियरेंस विद यूनाइटेड किंगडम और इंडिया के बीच में जो कोलेब्रेशन है रिगार्डिंग द वैक्सीन डेवलपमेंट उसमें भी उनको बहुत अच्छी सफलता मिली है। तो एडमिनिस्ट्रेटर की अगर बात करें किस तरह से एडमिनिस्ट करना है वैक्सीन को, तो सबसे बड़े जो कंसर्न्स ली गई है वो डिलीवरी को लेकर के, डिलीवरी साइट्स को लेकर के। अगर वैक्सीन की प्रोडक्शन होती है तो ये एक ऐसी वैक्सीन है जो सिर्फ ऐसा नहीं किसी एक तबके को दी जाएगी, या तो फिर वो चाइल्ड हो या फिर अडल्ट हो, पूरे विश्व में हर एक बेसिकली एज ग्रुप को, हर एक जेंडर को देने की ज़रूरत है। राइट, तो इसमें एक बहुत बड़ी प्लानिंग की ज़रूरत है। जिस तरह से इंडिया ने इंडिया यूनिवर्सल ह्यूमनाइजेशन प्रोग्राम किया था जहाँ पे चिल्ड्रन से लेकर के प्रेग्नेंट वुमेन सारे लोगों को इसमें इंक्लूड किया गया था, तो इसी तरह से जो COVID-19 की वैक्सीन है वो हर एक एज ग्रुप के लिए, बच्चे, बूढ़े, अडल्ट, मैन, वुमेन, सभी लोगों के लिए। तो यहाँ पे एक इनोवेशन प्लेटफॉर्म बनाने की ज़रूरत है, और जो हमारी प्रायोरिटी है, जो हमारी नीड है, उसके हिसाब से काम करने की ज़रूरत है। मैं आगे आपको बताऊंगा कौन कौन से ब्लूप्रिंट्स हैं जो बनाने की ज़रूरत है। सो फर्स्ट स्टेप वुड बी टू डिफाइन द लीडिंग यू नो प्लान फॉर एक्शन, किस तरह से प्लान होगी। उसमें सबसे पहले बात आती है कॉस्टिंग को लेकर के, कितने लोग को बेसिकली क्या कॉस्ट रखना है। ऐसी बात की गई है कि $3 के आसपास जो है वो कॉस्ट होगी, बट दिस इज़ अ मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, और मेरे हिसाब से 1,000 रुपीज़ के अंदर ये वैक्सीन मिलनी चाहिए लोगों को। और प्रायोरिटी की अगर बात करें किस इंडिविजुअल को सबसे पहले देने हैं वैक्सीन्स को, तो सबसे पहले वैसे लोगों को कि जो डेथ के सबसे हाई रिस्क में, जैसे सीनियर सिटीजन है, वैसे लोग जो मेडिकली कोमॉर्बिडीज़ में हैं, और जो फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर हैं, इनको सबसे पहले देने की ज़रूरत है। दीज आर द पीपल दैट शुड बी कवर्ड फर्स्ट। उसके बाद चिल्ड्रन में भी वैक्सीनेटेड, बिकॉज स्कूल की अगर बात की जाए तो स्कूल ओपन नहीं हो रहे हैं, और जो बच्चों की पढ़ाई है, जो उनके भविष्य हैं, उस पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिला है। पिछले 5 महीने से कम्प्लीटली स्कूल शटडाउन है अक्रॉस इंडिया, पैन इंडिया। तो वैक्सीन की अवेलेबिलिटी की बात करें तो वी विल नीड टू लिमिट इट फर्स्ट, कि कौन किसको सबसे पहले देने की ज़रूरत है। एक प्रायोरिटी लिस्ट बनाने की ज़रूरत है सरकार को, उसके अकॉर्डिंगली सारे लोगों को वैक्सीनेट करने की ज़रूरत है।
तो वे फॉरवर्ड क्या होगा? फर्स्ट, सबसे पहले जो है, वी नीड टू हैव अ वैक्सीन डिलीवरी प्लेटफॉर्म टू फुलफिल सच नीड्स, और एक प्रैक्टिकल मेथड्स हो जहाँ पे वैक्सीनेशन कैंप्स लगाए जाएं, मेडिकल ऑफिसर्स हो, जो हेल्थ मैनेजमेंट के ऑफिसर्स हो, लोकल गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेट करके ये देखने की जरूरत है कि क्या अपॉइंटमेंट के थ्रू लोगों को वैक्सीनेट किया जा सकता है, ताकि ओवरक्राउडिंग नहीं हो, लोगों को ऑनलाइन अपने ऐप के थ्रू या आरोग्य सेतु ऐप है उसके थ्रू अपॉइंटमेंट बुक करेंगे, उनको टाइम मिलेगी, टोकन नंबर मिलेगी, उसके बाद वो जा करके अपने टाइम पे वैक्सीनेशन करवा पाएंगे। तो जो वैक्सीन रेगुलेशन है वो कॉल, उसको बहुत अच्छे ध्यान देने की ज़रूरत है कि क्या प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं उनको सबसे पहले देनी है, किस तरह से सेफ्टी नीड्स हैं उसको भी ध्यान में रखनी है, क्योंकि जब वैक्सीन दो फॉर्म में इंडिया में दी जानी है, अभी तक जो एक्सपर्ट्स का कहना है, जो कंफर्मेशन है, दो फॉर्म में वैक्सीन दी जाएगी, पहली इनएक्टिव वायरस होगी और दूसरी जो है वो लाइव वायरस के फॉर्म में दी जाएगी। तो दो डोजेज ऑफ वैक्सीन एडमिनिस्टर किए जाएंगे, ऐसा नहीं है कि सिंगल डोज में ये क्लियर हो जाएगी। तो लेट्स सी इंडिया में, और अगर कुछ एडवांस डेवलपमेंट होती है तो सिंगल डोज में भी ये क्लियर हो सकती है, बट अभी तक जो हमारे पास जानकारी है वैक्सीन के दो फॉर्म अंदर दो डोजेज होंगे, राइट। नाउ द अदर टॉपिक इज रिलेटेड द एफिकेसी ऑफ द एंटी डिफेक्शन लॉ, दिस इज देयर इन द इंडियन एक्सप्रेस। जो एंटी डिफेक्शन को लेकर के बातें की गई है, जिस तरह से राजस्थान में, मणिपुर में देखा गया है, जो MLA हैं उन्होंने एंटी डिफेक्शन लॉ का काफ़ी ज़्यादा वॉयलेशन किया है, उसके बारे में जिक्र है यहाँ पे। तो रीसेंट पॉलिटिक्स की अगर बात करें मणिपुर और राजस्थान में, दे हैव रेज टीजर कंसर्न अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट बाय बाईपासिंग द एंटी डिफेक्शन लॉ। और अभी रीसेंट की अगर मैं न्यूज़ आपको बताऊं, तो 19 ऐसे मेंबर थे राजस्थान के रूलिंग पार्टी के, अभी वहां पे कांग्रेस की सरकार है, तो उन्होंने पिटिशन फाइल किया था हाईकोर्ट में रिगार्डिंग द डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ द बेसिकली जो MLAs थे जिन्होंने स्पीकर की बात नहीं मानी, तो वो एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर दायरे में आते हैं और उनको एंटी डिफेक्शन लॉ के थ्रू हटाने की बात की गई थी। बट बहुत सारे चीज़ें इसमें हैं, अगर मैं आपको डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में बताऊं, जो कि हमारे 10th शेड्यूल में मेंशन है, दिस वॉज पास्ड इन 1985, 52 अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इसको लाया गया था, एंड दिस वॉज लिस्टेड इन द 10th शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो मेन जो इंटेंट थी इसकी, जो इवन प्रैक्टिस है पॉलिटिकल डिफेक्शन को लेकर के, उसको ध्यान में रखते हुए ये बनाया जाए, और एक विप जो है वो फॉलो करने की जरूरत थी सारे पॉलिटिकल पार्टीज के मेंबर्स को, अगर वो नहीं फॉलो करते हैं तो दे वुड बी एंटी डिफेक्शन, राइट, उनको डिफेक्टेड माना जाएगा। नाउ अकॉर्डिंग टू दिस, अ मेंबर ऑफ द हाउस बिलोंगिंग टू एनी पॉलिटिकल पार्टी, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से है, ही कैन बिकम डिस्क्वालिफाइड अगर वो मेंबर ये सारी चीज़ों पर काम नहीं करता। इफ़ इज वॉलेंटरली गिव अस हिज मेंबरशिप ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज, अगर वो अपने स्वेच्छा से अगर वो मेंबरशिप छोड़ता है, तो ही वुड बी नो मोर नो वो एंटी डिफेक्टेड हो जाएगा। नाउ ही इफ ही वोट्स अब्सटेंट फ्रॉम द वोटिंग ऑफ द हाउस कॉन्ट्री टू एनी इशू और द डायरेक्शन बाय पॉलिटिकल पार्टीज, जो भी उसके बेसिकली पॉलिटिकल पार्टीज जो प्रेसिडेंट हैं पार्टीज के, या जो उस पार्टी जिस पार्टी से वो बिलोंग करते हैं उसके परमिशंस को अगर वो नहीं मानते हैं, उसको कंट्रोल नहीं करते, तो विद इन 15 days ही वुड बी डिफेक्टेड, उनको एंटी डिफेक्शन के थ्रू हटाया जा सकता है। सो ये कुछ डिसक्वालिफिकेशन के क्राइटेरियाज थे, कैसे डिसक्वालिफिकेशन इंडिया में आई है उसके बारे में जानकारी। पावर ऑफ स्पीकर की अगर बात करें, तो स्पीकर के पास बहुत ही ज़्यादा पावर दी गई एंटी डिफेक्शन में, एंड एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग द डिस्क्वालिफिकेशन अराइजिंग आउट ऑफ द डिफेक्शन कैन बी डिसाइडेड बाय द प्रिसाइडिंग ऑफिसर ऑफ द हाउस। तो स्पीकर के पास सोल पावर है, वो डिसाइड करेगा कि वेदर अ पर्सन कैन बी डिस्क्वालिफाइड और नॉट। नाउ कुछ अगेंस्ट में स्पिरिट ऑफ एंटी डिफेक्शन लॉ की जो है, जो रिसेंट में देखने को मिली है, राजस्थान हाईकोर्ट ने कहा था, दे हैव स्टेट द डिफेक्शन प्रोसेंट ड्यू द क्रिटिसिज्म ऑफ द कंट्री। सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के अगेंस्ट राजस्थान हाईकोर्ट ने कुछ कुछ जजमेंट्स दिए हैं, मैं आपको सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बारे में आगे बताऊंगा। और गवर्नर को एक्यूज किया गया, जो गवर्नर है वहाँ के कलराज मिश्रा, उनको एक फॉल कॉन्स्टिट्यूशनल जो इंगेजमेंट है उसमें बेसिकली सम्मिलित होने की बात की गई, और जो स्टेट असेंबलीज में जिस तरह से एक्शंस ली जाने की बात की गई थी वो नहीं ली गई है। सेम केस मणिपुर में भी काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज की गई है, स्पीकर के जो पोस्ट हैं उसने बहुत अच्छे से उसको हैंडल नहीं किया है, और जो डिफेक्शन होने चाहिए थे MLAs की, बिकॉज वो अपने पार्टीज के जो बाईपास हैं एंटी डिफेक्शन लॉ को कर रहे हैं, एंड दिस फिक्स 6 कांग्रेस MLAs डिफाइड बाय द पार्टी विथ अब्सटेनिंग देम फ्रॉम द कॉन्फिडेंस बॉन्ड इन द मणिपुर असेंबली। तो मणिपुर असेंबली में उनको आने के लिए कहा गया था, बट वो पार्टी के जो विप थे, विप मतलब होता है डायरेक्शन, अब वो डायरेक्शन उन्होंने फॉलो नहीं किया, इस वजह से उनको डिफेक्ट किया जा सकता था। नो पर्पस क्या है एंटी डिफेक्शन का, पूरा जो पर्पस एंटी डिफेक्शन का, दैट द लॉ इज सपोज टू डिटर द MLA फ्रॉम डिफेक्टिंग फ्रॉम द पॉलिटिकल पार्टीज, एंड दे कैन लूज द सीट्स ऑफ द लेजिस्लेचर, दे डिफाइन दैट।
एंड इफ इट इज अ डिफेक्टिव दे कैन बिकम दे कैन नॉट बिकम द मिनिस्टर फॉर द 6 months. अगर कोई इंडिविजुअल को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है अंडर एंटी डिफेक्शन लॉ तो वो 6 महीने से पहले मिनिस्टर नहीं बन सकता है. राइट नाउ एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है खातिवन हुलान वर्सेज एक्विला में, तो जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्लैरिफाई किया है कि जो 10th शेड्यूल है कॉन्स्टिट्यूशन की वो वैलिड है एंड इट नीदर इम्पैंक्स अपॉन द फ्रीडम ऑफ द स्पीच एंड एक्सप्रेशन नॉर सबवर्ट द डेमोक्रेटिक राइट ऑफ द इलेक्टेड मेंबर. तो सुप्रीम कोर्ट की क्लियरली गाइडलाइन ये क्लियरली डायरेक्टिव्स हैं कि जो हमारी एंटी डिफेक्शन लॉ वो फ्रीडम ऑफ स्पीच के अगेंस्ट नहीं है, जो डेमोक्रेटिक राइट प्रोवाइड की जाइए उसके अगेंस्ट नहीं है. तो ये वाले पॉइंट्स आप मेंस एग्जामिनेशन में जरूर लिखना, अगर इंटरव्यू में भी आप अपियर करेंगे तो ये सारी बातें आप वहाँ भी बता सकते हैं. एंड इट ऑल्सो अपहेल्ड दैट द स्वीपिंग डिस्क्रिप्शन अवेलेबल टू द स्पीकर इन डिसाइडिंग द केसेस ऑफ द डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ द MLA. और जो लास्ट में बातें की गई है कि जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है दैट हैज ही हैज अ डिसीजन टू डिस्क्वालीफाई और उनकी जो डिसीजन है दैट इज ओपन टू द जुडिशियल रिव्यू, उसकी जुडिशियल रिव्यू की जा सकती है. तो ये जो पॉइंट है ये आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है. नौ कुछ कंक्लूजन निकाले जा सकते हैं इस चीज़ को देखते हुए कि जो हमारे पॉलिटिकल इश्यूज हैं, जो पॉलिटिकल सॉल्यूशंस हैं उसके तरफ हमें बढ़ने की ज़रूरत है और वी नीड टू टेक अ लीगलिस्टिक अप्रोच टू एड्रेस द प्रॉब्लम ऑफ डिफेक्शन, क्योंकि डिफेक्शन एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम डेमोक्रेटिक सेटअप में देखा गया है. लोग इस चीज़ को इस विप जो डायरेक्टिव्स हैं उसको अच्छी तरह से फॉलो नहीं कर रहे हैं और कहीं ना कहीं इसकी अवहेलना कर रहे हैं. तो जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं दैट सीक्स टू प्रोटेक्ट द एंटी डिफेक्शन प्रोविजन वेन एग्रीगेटेड आर अंडर द convenient, right? और इट इज अ टाइम दैट पॉलिटिकल पार्टी शुड स्टॉप यूटिंग द क्रचेस जो एंटी डिफेक्शन लॉ को जो फिक्स करके जो अपने इंटरनल डेमोक्रेसी है या फिर जो डिसिप्लिन है जो एक पार्टी में जो कॉन्स्टिट्यूशनल के प्रति जो जिम्मेवारी है एक MLA की उसको भी ध्यान में रखते हुए या फिर MPs हो MLAs हो उन सारे लोगों को एक डेमोक्रेटिक सेटअप के अंदर जो सोशल फैब्रिक ऑफ डेमोक्रेसी है उसके साथ काम करने की जरूरत है. उसके अगेंस्ट जो भी जाते हैं उनको डिस्क्वालीफाई कर देने की जरूरत है. नाउ आई लाइक टू टेल यू दैट वी हैव स्टार्टेड डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. हर सुबह आपको यहाँ पे क्वेश्चन मिल जाएगी जिसके आंसर आप हमें 6 PM तक भेज सकते हैं. वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, आप ज़्यादा जानकारी वहाँ से चेक कर लें. बढ़ते अपने कल के जो सवाल थे उसके आंसर्स की तरफ. तो करेक्ट ऑप्शन और एक्सप्लेनेशन मैं आपको बताऊँगा. पहला सवाल का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी, दैट इज द ब्रह्मो समाज हैड इशूज अ विडो रीमैरिज ऑन द हायर एजेंडा एंड डिड मच टू पॉपुलराइज इट. और जो सेकेंड स्टेटमेंट है वो भी करेक्ट है, दैट पंडित ईश्वरचंद विद्यासागर was a principal of the Sanskrit college and the Hindu remarriage and he legalized the marriage and issues from the such marriages are the legitimate. So Vidyasagar ne Vedic test mein prove kiya ki Hindu religion sanctioned the widow remarriage. The source for this explanation is NCERT class 12 modern India. Now the question 2, yahan pe jo correct option hai that is B. The first option is incorrect, that the PT soil contain large quantity of dead organic matter accumulates in this area and it give right to humus organic content of such soil. Jo organic matter in the soil that give rise to 40% to 40%. So second statement hai, that is correct, that they are found in the area of heavy rainfall and high humidity and they are good growth of vegetation. This soil normally heavy and black in color and may also alkaline. This occur in the northern part of the Bihar, southern part of the Uttaranchal, West Bengal, Odisha and Tamil Nadu. So you can find the explanation of this in the Physical India NCERT class 11th. Now, आज के जो MCQs है उसके तरफ ध्यान देते हैं. जो पहला सवाल है वो इंडियन पॉलिटी से है. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट विद रेफरेंस टू द एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ द प्रेसिडेंट. ऑल एग्जीक्यूटिव एक्शंस ऑफ द गवर्नर आर फॉर्मली टेकन इन द नेम ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एंड ही कैन डिक्लेयर एनी एरिया एज पावर विद रिस्पेक्ट टू द एडमिनिस्ट्रेटिव शेड्यूल एरिया और ट्राइबल एरिया. किसी भी एरिया को डिक्लेयर किया जा सकता है शेड्यूल एरिया. सो वो कौन कौन से करेक्ट ऑप्शन हो सकते हैं इसमें, ए बी सी या फिर डी. If you have read Lakshmikant, it would be very easy for you to answer this question. Now the second question is from the culture. This is regarding the Bhimbetka. Bhimbetka is very important topic for prelims examination. So yahan pe kuch, the favorite color of the artist has been red and white and the paint used by artist made by grilling rock and mineral. So inme kaun kaun se correct option hai, A, B, C ya fir D, right? So in dono ke jo basically jo correct answer hai wo aap hame comment section mein करके बता सकते हैं कि कौन कौन से ऑप्शंस इसमें करेक्ट हैं. राइट और अगर कोई भी कंसर्न हो तो हमें ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नए वीडियोस आएँ उसको आप देख पाएँ और वीडियो को लाइक करना ना भूलें. और अपनी जो भी आप रिलेटेड क्वेश्चंस रिलेटेड या कोई भी कंसर्न हो तो हमें लिख सकते हैं, बता सकते हैं. विल बी मोर देन हैप्पी टू असिस्ट यू. फॉर टाइम बींग आई एम साइनिंग ऑफ. विश यू ऑल द बेस्ट. स्टे होम, स्टे सेफ. थैंक यू सो मच.